दोस्तों जब ये फौजी बाला बॉर्डर पर ड्यूटी में जा रहा था तभी ये नौकर उसका बीबी को गंदी गंदी तरीका से टच करने लगता है। तभी ये फौजी बाला कहता है कि मैं जा रहा हूँ, तुम अपना ध्यान रखना। तभी ये लड़की कहती है कि हाँ तुम देख कर जाना, मैं अपनी ध्यान रख लूंगी। फिर जैसे ही इसका पति चला जाता है तभी ये नौकर अपनी मालकिन को कहता है कि मेम साहब अभी तो तुम्हारा पति चला गया है, चलो अभी रूम में रंगरलिया बनाते हैं। फिर ये दोनों अपनी रूम में चला जाते हैं। लेकिन आगे इस दोनों के साथ जो हुआ वो देखकर आप भी चौंक जाएंगे। लेकिन वो देखने से पहले एक बाप जो तुमको अमीर करने के लिए खुद दिन रात मेहनत करता है, आज उसके लिए एक लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए। तो दोस्तों जब ये दोनों रंगरालियां करने जा रहे थे तभी इसका पति आ जाता है और इन दोनों को रंगे हाथ में पकड़ लेता है।